फ्रिज में मैं आज आपको गैस चार्ज करने का तरीकाकार बताऊंगा कि कैसे आप किसी भी फ्रिज में बआसानी जो है गैस चार्ज कर सकते हैं। कभी भी गैस आपकी ओवर चार्ज नहीं होगी। सबसे जो पहला मरला होता है कि हमने अपने रेफ्रिजरेटर को वैक्यूम पे लेके आना होता है। अब वैक्यूम पे लेने के लिए मेरा तरीकाकार है वो ये है कि मैं 2-in-1 गेज का इस्तेमाल करता हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं सेंटर वाला पाइप जो हमारा सिलेंडर के साथ कनेक्ट कर दिया जाता है। इसी तरीके से लो प्रेशर गेज हमारा जो है रेफ्रिजरेटर के कंप्रेसर के साथ लगा दिया जाता है। और इसी तरीके से ये जो रेड पाइप है जो कि हाई प्रेशर गेज पे लगा हुआ है अपने वैक्यूम पंप के साथ अटैच करके इससे जो है वैक्यूम कर लिया जाता है। अब वैक्यूम की निशानी ये होती है कि आप देख सकते हैं जीरो वाले सुई जो है जीरो से काफ़ी नीचे गई हुई है और इधर से भी सुई जो है जीरो से नीचे गई हुई है। तो अभी हमारा जो वैक्यूम हो चुका है। अभी हम इसमें जो गैस चार्ज कर रहे हैं। तो अभी हम इसमें गैस चार्ज करते हैं। सबसे पहले हमने इसका जो वैक्यूम तोड़ना है। वैक्यूम कब टूटता है? जब ये जीरो से ऊपर चली जाती है। तो अभी हम पहले वैक्यूम तोड़ते हैं इसका। ये इसका वैक्यूम टूट चुका है, ठीक है। अब हमने इसमें 20 से 30 psi प्रेशर इसी तरीके से डाल देना, ठीक है। अब ये सारी गैस हमारी जो है फ्रिज में जा रही है, ठीक है। 40 psi तक आप इसमें इसी तरीके से चार्ज कर दें। अब हर बंदे का अपना एक तरीकाकार होता है, उसके मुताबिक आपका चेंज भी हो सकता है। तो ये 40 से तकरीबन 50, 40, 45, 50 psi इसमें आप गैस चलेगी, ठीक है। अब तकरीबन इसको जो है यहाँ पे आप 1 से ज़्यादा मिनट जो है रेस्ट दे के इसका कंप्रेसर ऑन कर दें। अब रेस्ट देने का कोई खास मकसद नहीं है, इसी तरीके से भी ऑन कर सकते हैं। कोई उसमें वो नहीं है कि आपने लाजमी इसको रेस्ट देना है। लेकिन गैस जो एक मतलब जाती है तो उसकी नालियों में जितनी आप अपनी मर्जी से बैठ सकती है उतनी थोड़ी देर बिठा दें। बिठाने के बाद इसका जो कंप्रेसर ऑन कर दें। तो अभी हम इसका जो कंप्रेसर ऑन कर देते हैं। अब ये इसका कंप्रेसर ऑन हो गया, ठीक है। अब ये सुई हमारी नीचे आना शुरू हो जाएगी, ठीक है। इसको हमने जीरो से नीचे नहीं आने देना, ठीक है। जैसे ही जीरो से नीचे आना शुरू होगी इसमें थोड़ी सी गैस हम चार्ज कर देंगे। और ये तरीका सबसे बेस्ट है। इसमें जो है आपकी गैस कभी भी ओवर चार्ज नहीं होती है। अक्सर बात होता है, देखने को मिलता है कि लोग यहाँ पे इसमें ओवर गैस चार्ज कर जाते हैं, जिसका नुकसान ये होता है कि कंप्रेसर के ऊपर लोड बढ़ जाता है। अभी आप देख सकते हैं जीरो से थोड़ी सी नीचे आई है तो इसको हम थोड़ा सा और इसमें गैस डाल देते हैं, ठीक है। और अभी इसकी साथ साथ हमने ये नाली को हाथ रखना है। ये नाली इसकी जो है गर्म होनी चाहिए, ठीक है। ये नाली जो है डिस्चार्ज वाली ये गर्म होनी चाहिए। और इसकी ये जालियों पर हल्का हल्का हाथ रख हमने चेक करना है। ये आहिस्ता आहिस्ता ये जो है गर्म होना शुरू हो जाएंगे, ठीक है। और अब ये जो गैस होती है इसका जो बैक प्रेशर होता है इसका जो तकरीबन 7 psi 5 psi पे हमारा जो है रिटर्न आ जाता होता है। अब रिटर्न क्या चीज़ होती है? तब तक हमने इसमें गैस डालनी है कि जब ये कूलिंग पूरी करता है तो ये जो सक्शन पाइप होता है इसके ऊपर हल्की हल्की नमी आ जाती है। हल्की हल्की बिल्कुल कच्ची बर्फ आती है, ठीक है। पक्की बर्फ आ जाएगी तो गैस उसमें ज़्यादा डल जाती है। अब ये फिर नीचे हुआ थोड़ा सा इसमें मजीद हम गैस चार्ज कर देते हैं। अब साथ साथ ये नाली को हमने लाजमी चेक करना है, ये गर्म होनी चाहिए, ठीक है। और दूसरा एक और जरूरी चीज़ ये होती है कि अब जितनी हमने गैस चार्ज कर ली इतनी गैस चार्ज करने के बाद इसका फ्रीजर खोलना है, ऊपर इसकी स्प्रे चेक करनी है। अगर तो स्प्रे हो रही है तो आवाज़ आ रही है स्प्रे की तो ठीक है। अगर स्प्रे नहीं हो रही तो इसका मतलब ये फ्रिज हमारा चोकिंग पोजीशन पे है। तो अभी हम ऊपर फ्रीजर में आके यहाँ पे भी आप आवाज़ सुने, ठीक है। ये स्प्रे की आवाज़ आ रही है, स्प्रे की आवाज़ आ रही है। दूसरा यहाँ पे कूलिंग भी स्टार्ट हो चुकी है, ये चेक करें। अगर ये स्प्रे की आवाज़ नहीं आती है तो फ्रिज हमारा चोकिंग पोजीशन पे ये आपने चीज़ ध्यान में रखनी है। और वाज़ेह तौर पे इसकी स्प्रे सुन सकते हैं। तो ये साथ साथ हमने थोड़ी थोड़ी इसमें गैस अभी जो छोड़ देनी है। ये देख सकते हैं थोड़ी थोड़ी गैस हम छोड़ते रहेंगे साथ साथ। और ये थोड़ा सा इंतजार करेंगे जब तक इसका रिटर्न नहीं आ जाता है, ठीक है। अब एक और तरीकाकार ये होता है कि आप वजन करके जितनी इसकी क्वांटिटी फ्रिज के पीछे लिखी होती है उतनी आप डाल दें, कभी भी गैस ओवर चार्ज नहीं होगी। बाकी जहाँ पे आपको सुई नजर आ रही है यहाँ पे हमने रखनी है। जब रिटर्न आ जाएगा तो इसका जो है सेक्शन कंप्लीट हो जाएगी। तो वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। मज़ीद टेक्निकल वीडियोस के लिए चैनल को फॉलो कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफ़िज़।